तो गाइज़, तो आज हम बात करेंगे व्हील कवर्स के बारे में। क्या है ज़रूरी लगवाना है या कैसे क्या करना चाहिए। देखो, लुक्स के लिए लगवाना बेटर है, बट फुल व्हील कवर अवॉइड करना चाहिए। हाफ़ में लगवा सकते हो, लुक्स तो अच्छे आते हैं, बट इससे घाटा भी है। जैसे अलॉय व्हील्स होते हैं ना, जैसे चेक करो मेरी कहीं कहीं पे ना डैमेज हो गई है अलॉय व्हील्स। ये देखो, वो डैमेज हो रहे हैं, उसके पेंट वगैरह चले जाते हैं। तो ये चीज़ें होती हैं, इनका नुकसान है। प्लस एक है, लुक्स वगैरह के लिए बढ़िया है, स्टाइलिंग अच्छी आती है, एंड पुलिस वगैरह चालान भी नहीं कर सकती इस पे। बाकी कूल लगती है बाइक।